तो दोस्तों आज लाइट नहीं है और आप लोग बताना बारिश कहाँ कहाँ हुआ है। मैं दिखाती हूँ अभी। और देखिए बारिश हो रहा है। अभी मैं बिछौना लगा के, आप लोग देखे होंगे मैं सो रही थी यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा बारिश जब होता है ना पूरा पानी लग जाता है। तो आप लोग जब कमेंट में बताना और हमारी स्टोरी को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कमेंट करना, लाइक करना। जैसे कि मैं किसी को जानती हूँ या नहीं जानती हूँ, सबकी स्टोरी को लाइक करती हूँ, वैसे आप लोग भी हमारी स्टोरी को लाइक कीजिएगा और अच्छा लगे तो प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिए।